अरे अरे, रास्ते से हट जाओ हाथी दोस्त, ये कहाँ पे खड़े हुए हो तुम? बच्चों देखो, हमारे दो फार्म ट्रैक्टर रास्ते से जा रहे थे अपने खेत में। तभी उन्होंने देखा कि उनके सामने एक हाथी दो टायरों के साथ खेल रहा था बच्चों। और हमने पूछा तो हमारे हाथी राजा ने बताया कि ये टायर तो उसके ट्रक के हैं जिसमें उसको ले जाना था जंगल में। अब बच्चों, ट्रक तो पता नहीं कहाँ पे चला गया है, लेकिन बच्चों अब हमारे हाथी के पास ये दो टायर रह गए हैं। लेकिन बच्चों, हमें हाथी से पूछना पड़ेगा कि उसके पास ये दो टायर कहाँ से आए हैं। बच्चों, हमारे हाथी राजा ने बताया कि उसका ट्रक कहीं खाई में गिर गया है। वो उसमें मट्टी भरी हुई थी बहुत सारी, और ये दो टायर निकल के बाहर ही गिर गए थे। और हाथी अपने साथ लेकर आ गया कि कहीं कोई उसकी मदद करेगा। चलो हम साइड कर देते हैं, और हमारे फार्म ट्रैक्टर दोनों चले गए बच्चों अपने काम पे, यानी कि खेत में। बच्चों, ये टायर तो हमें किसी अच्छे खासे ट्रक के लग रहे हैं। जानबूझ के इस ट्रक के टायर को ढीला कर दिया था ताकि ये गिर जाए। पर हम तो फिर भी अपने टायरों को ढूंढेंगे बच्चों। बच्चों, ये टायर हाथी ने इस गड्ढे से निकाले हैं। और बच्चों देखो, कितना गहरा गड्ढा है ना। हाथी तुम परेशान मत हो, हम तुम्हारे ट्रक को जल्दी से ढूंढ के ले आएंगे। पर सबसे पहले हमें अपने दो एचएमटी ट्रैक्टरों को बुलाना होगा। आ जाओ एचएमटी ट्रैक्टर जल्दी से। अरे यहीं रुको, ये देखो ये रहे हाथी राजा। हल्कमैन, तुम ड्राइवर हो इस ट्रक के, ज़रा ध्यान से चलाना क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़े बड़े गड्ढे हैं। अब हमें ये जो टायर मिले हैं ये हम इनको अपने साथ में रख लेते हैं, और अपने हाथी राजा को भी, क्योंकि हाथी राजा भी हमारे साथ चलेंगे बच्चों। और जब भी हमें हमारे उनके ट्रक मिल जाएगा, जब हम उनको उनको ट्रॉली में बिठा देंगे बच्चों। चलो बच्चों, अब हम इनको ट्रॉली में बिठा लेते हैं हाथी राजा को। हाथी राजा कहाँ चले, सूंड हिला के कहाँ चले, है ना बच्चों। यही लोरी सुनाते हुए हम अपने हाथी राजा को लेके जाएंगे। चलो चलो जल्दी। अरे अरे, ध्यान से, ये देखो बच्चों, कितनी जल्दी में आ रहा है हमारा फार्म ट्रैक्टर। क्या हुआ फार्म ट्रैक्टर, तुम इतने जल्दी में क्यों आ रहे हो? अभी टक्कर हो जाती और चोट लग जाती। अरे बच्चों, फार्म ट्रैक्टर कह रहा है कि उसके एक साथी गायब है, और उसकी ट्रॉली भी नहीं है हमारे फार्म ट्रैक्टर की। और वो अपनी फार्म ट्रैक्टर, अपनी ट्रॉली और दूसरे साथी को ढूंढने जा रहा है। पर बच्चों, अब हम इनको कहाँ ढूंढेंगे? वो तो चोर पता नहीं कहाँ पे ले गया होगा जंगल में, हमें ही ढूंढनी होगी। चलो फार्म ट्रैक्टर, तुम साइड हो जाओ, हम तुम्हारी ट्रॉली ढूंढ के ले आएंगे हमें जैसे ही मिलेगी। चलो चलो। अरे अरे देखो, ये क्या है, ये क्या पड़ा हुआ है जंगल में झाड़ियों के बीच में? ये तो हमें किसी ट्रैक्टर की ट्रॉली लग रही है। अरे हाँ, ये कहीं उस फार्म ट्रैक्टर की ट्रॉली तो नहीं जो हमें रास्ते में मिला था। चलो चलो, हम ऐसा करते हैं, हम उनको बुला लेते हैं जल्दी से। अरे फार्म ट्रैक्टर जल्दी आओ, ये देखो हमें क्या मिला है। ये देखो हमें क्या मिला है, हमें तुम्हारी ट्रॉली मिल गई है। अरे ये मेरी ट्रॉली नहीं है, मेरी तो रेड कलर की ट्रॉली होगी। ये तो हमारे दूसरे साथी की ट्रॉली है जो आपको मिली है। ठीक है, हम कोई नहीं, हम फिर से ढूंढ लेंगे, चलो। अरे अरे रुको, ये देखो, ये गड्ढे में क्या पड़ा हुआ है। ये हमें कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कि ये कोई ट्रैक्टर है। अरे ध्यान से देखने पे पता चलेगा। अरे इसके साथ तो एक ट्रॉली भी है बच्चों। ये देखो बच्चों, ट्रॉली, ये ट्रॉली तो रेड कलर की है, हमें जो फार्म ट्रैक्टर ने बताई थी वहाँ पे। अरे बच्चों देखो, एक और ट्रैक्टर ये रहा। अरे बच्चों, ये तो फोर्ड ट्रैक्टर है, और हमें हमारे हमारे साथी ने बताया कि ये तो फार्म ट्रैक्टर है। नहीं नहीं, ये तो फोर्ड ट्रैक्टर है, उसने झूठ बोला है हमसे। बच्चों ये देखो, ये इसकी ट्रॉली नहीं है, क्योंकि फार्म ट्रैक्टर की ट्रॉली तो किसी में ही फिक्स हो जाती है, और फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली तो फोर्ड ट्रैक्टर में ही लगेगी, किसी और में नहीं लगेगी। ये देखो बच्चों, ये जो सुनहरी कलर की ट्रॉली है ये हमारे फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली है। ये देखो बच्चों, लग गई ना उसकी ट्रॉली उसी में ही। और बच्चों, ये जो ट्रॉली है ये हमारे फार्म ट्रैक्टर की है। चलो बुलाते हैं, आ जाओ जल्दी से जल्दी, अपनी ट्रॉली ले लो। ये देखो बच्चों, अब हमारे फार्म ट्रैक्टर आ रहा है। अरे फार्म ट्रैक्टर, तुमने हमसे झूठ क्यों बोला था कि तुम्हारा फार्म ट्रैक्टर दूसरा साथी खोया है?
तुमने हमें ये नहीं बताया कि तुम्हारा फोर्ड ट्रैक्टर है। और ये देखो, ये रही तुम्हारी ट्रॉली। चलो लगा देते हैं। झूठ बोलना बहुत गलत बात होती है, झूठ नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। आगे से कोई झूठ नहीं बोलेगा। चलो चलो साथियों, अब हम आगे चलते हैं। चलो चलो बाय। अब हम आगे चलते हैं और हमें अपने साथियों को भी ढूंढना है, हमें अपने ट्रक को ढूंढना है जो हाथी राजा का ट्रक है। देखो बच्चों, हाथी राजा तो सो गए हैं। बाय बाय साथियों, चलो चलो चलते हैं। अरे अरे ध्यान से चलना होगा, यहाँ बहुत बड़ा जंगल है। और देखो, अरे अरे ध्यान से देखो। अरे ये क्या है? अरे ये इतना गहरे गड्ढे में क्या गिरा हुआ है? लगता है बच्चों साइड हो, पहले हम अपने ट्रक को साइड करते हैं, उसके बाद देखते हैं। अरे अरे ये तो हमारा ट्रक लग रहा है बच्चों। हमारे देखो बच्चों, ये देखो कितना गहरा गड्ढा है ना। इसमें अगर कोई गिर जाता तो उसको चोट ही लग जाती। बच्चों देखो हमारा ट्रक कितना बड़ा है और ये पूरा समा गया है इसमें। देखो बच्चों, ये ट्रॉली भर के ले जा रहा था, तभी उसका पैर फिसल गया। ट्रक का टायर मतलब टायर उलट पुलट हो गया और वो नीचे गिर गया, क्योंकि उसने ध्यान ही नहीं दिया कि साइड में गड्ढा है। ये देखो बच्चों, चलो हम मट्टी इसी में गिरा देते हैं और हम अपने हाथी राजा को उठाते हैं कि तुम्हारा ट्रक तो मिल गया है हमें। देखो बच्चों, इसके पीछे के 2 टायर गायब हैं, है ना बच्चों। चलो अब हम हाथी राजा को उठाते हैं पहले। देखो हाथी राजा, तुम्हारा ट्रक मिल गया है ना खुशी की बात। चलो अब तुम साइड में खड़े हो जाओ और हम तुम्हारे टायर लगा देते हैं। ये देखो बच्चों, ये रहे टायर। सबसे पहले हम इनको अलग कर देते हैं बच्चों, निकालेंगे, उसके बाद हम इसके अंदर लगाएंगे। ये देखो बच्चों, हमने अलग कर दिए हैं। अब उसके बाद हम इसमें इसके अंदर लगाएंगे और दूसरा टायर यहाँ से फिक्स कर देंगे। अब हमारे टायर लग के तैयार हो गया है। अब हमारा ट्रक बिल्कुल रेडी है। अब हाथी राजा आराम से जा सकते हैं। हाथी राजा कहाँ चले, सूंड हिला के कहाँ चले। बाय बाय हाथी राजा।